हेलो गाइस, देखो फ्लाइस गिर रही है और यहाँ पर बूम प्रेशर कंक्रीट हो रहा है। पीसीसी मैं आप लोग को सीसी दिखाने चल रहा हूँ रोड पर फ्लाइस के पास। छोटा सा मंदिर हम लोग बनवाए हैं। ये बूम प्रेशर इसी से कंक्रीट हो रहा है। बूम प्रेशर से यहाँ पर ये रोड बन रहा है।